एक बार एक प्यारी सी सेफ्टी बिल्ली इमारत की छत पर खड़ी होती है। खेलते खेलते वो अचानक फिसल जाती है और नीचे गिरने लगती है। गिरते वक्त उसका शरीर हाई वोल्टेज बिजली के तारों से टकरा जाता है और वो बेचारी बुरी तरह से झुलस जाती है। वो सड़क पर गिर जाती है। लोग आसपास खड़े सब कुछ देखते हैं, पर मदद के लिए कोई भी आगे नहीं बढ़ता। तभी उसका सबसे सच्चा दोस्त जिमी कुत्ता भागता हुआ आता है और उस झुलसी हुई बिल्ली को अपने मुंह से उठाता है। वो उसे पास की चर्च में ले जाता है और वहाँ घुटनों के बल बैठकर प्रार्थना करता है। उसकी प्रार्थना इतनी सच्ची पवित्र होती है कि ऊपर वाला भी सुन लेता है। तभी चर्च में रोशनी चमक उठती है और यीशु खुद प्रकट होते हैं। भगवान में विश्वास रखने वाले वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट में लाल दिल जरूर भेजें। आपकी भी मनोकामना पूरी होगी। यीशु खुद प्यार से बिल्ली को अपने हाथों में उठाते हैं और उसे ठीक कर देते हैं।